यह किंगफिशर जो अक्सर पेड़ों में फंस जाती है। कुछ कहते हैं कि कुछ लोग जानबूझकर इसे पेड़ों में फंसाते हैं और कुछ का कहना है कि अपने आप को वुडपेकर समझकर पेड़ों में चोंच मारती है और फंस जाती है, लेकिन ऐसा नहीं है। दरअसल इसके पीछे इनकी फास्ट स्पीड और शार्प बीक है जिससे पानी को चीरकर मछलियों का शिकार करती है। ये वुडपेकर घने जंगलों में पाई जाती है जहाँ पर पेड़ों के बीच से तेजी से उड़ती है। इसी वजह से कई बार ये पेड़ से टकरा जाती है और इनकी चोंच पेड़ में फंस जाती है, लेकिन एक बार ये पेड़ में फंस गई तो अपने छोटे पैरों की वजह से ये अपने आप बाहर भी नहीं निकल पाती और इससे का फायदा कुछ शैतान लोग उठाकर इसके साथ खेलने लगते।